सपा समर्थक उठा रहे आवाज, आगामी लोकसभा चुनाव 2024 में बदलेंगे सरकार। खबर बाराबंकी से है, जहां लोकसभा चुनाव की तैयारी में दिखाई पड़ रहे सपा समर्थक कर रहे जमकर विरोध। भारतीय जनता पार्टी के उठा रहे मुद्दा महिला सुरक्षा की, महंगाई की पूर्ण बहुमत से सरकार बदलने की कर रहे तैयारी। 2024 चुनावी सर्वे के साथ बाराबंकी से देखिए राज बहादुर वर्मा की रिपोर्ट। नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया एक्सप्रेस लाइव राज बहादुर वर्मा के साथ। बाराबंकी जनपद में आज निकल रहा हूं आगामी 2024 चुनाव को लेकर के। देखना है किन किन मुद्दों पे बात चल रही है लोगों से, और एक चीज़ सबसे बड़ी देखना ये है कि अब की बार सरकार किसकी बननी, इसी विषय पे लोगों से करते हैं आज बातचीत। देखते रहिए इंडिया एक्सप्रेस लाइव राज बहादुर वर्मा के साथ। आप लोगों के यहाँ 2000 रुपया दे रहे हैं गौ माता के लिए, जो सुरक्षा बता रहे हैं। अरे गौशाला बनवा दी ना, जहर हुआ काया कह रहे हैं जहर हुआ आपकी सरकार बदल जाई की सरकार बनाई हो। अरे राहुल गांधी तो कह रहे हैं हम बना प्रधानमंत्री, अखिलेश यादव कह रहे हैं हम बना, के अलावा कोई काम न हो। तो कीका देखना चाहा तो प्रधानमंत्री के रूप में यो बताओ। अखिलेश का एक बढ़िया है, ठीक ठाक है, का है भाजपा सरकार चल रही है। एक चीज बताओ आप, अब की वोट की का दिए विचार? वोट हम अखिलेश के दिया हो। काहे 2000 नहीं पावत हो? 2000 दे तो होता इसका किसान पेंशन बंधी हुई आपके 2000 पावत हुई हो। कौन पेंशन बंधी सरकार बदल दिया? बदल तो देबे करबे। अच्छा, ये चाची ये देहा ना तो बदल तो देबे करबे। उनका का करिया कतो दे तो राहुल गांधी बने हो प्रधानमंत्री की अखिलेश यादव का? अखिलेश यादव का प्रधानमंत्री बने हो। हां भैया बताओ, अब की सरकार की बनाई बे हो 2024? अखिलेश यादव की, राहुल गांधी की, नरेंद्र मोदी का जो प्रधानमंत्री हैं, विकास पुरुष की सरकार आए। चाची अब की सरकार की कई बनावे विचार है? समाजवादी प्रधानमंत्री की का बनाई हो? नरेंद्र मोदी हैं, अखिलेश यादव हैं, राहुल गांधी हैं। अरे कई जने खड़े हैं, कहते हैं हम प्रधानमंत्री बने, कहते हैं हम बने। तुम की का बनाई हो तुम ही की का बनाई हो? साइकिल वाले हाँ। काहे फूल वाले के का होगा? उसका विकास करीन गाँव में आ जाए तो बढ़िया। सब बेकार है, सब रोड छोटे से खोट आ रही है। रोड खोट डाली की रोड गांव बनवा दी, यहाँ रोड नहीं है। हां सब बनवा दे। देखो अब गाँव में यहाँ देखा 18 घंटा बत्ती दे रहे हैं, नहीं पावा था बत्ती का? बत्ती तो पाई भी नहीं। हाँ बत्ती मिला था पूरी। तो और का चाहिए? 18 घंटा बत्ती, पानी मिला बढ़िया पिए वाला। हाँ पानी हमरे घर में नल खुदा लगा है, नल एक पानी पियत। और का अब जल जीवन मिशन चल रहा है, गांव में है नलकी और टोटी वाला नल सब बेकार है, ये सब करना चाहिए। हाँ काहे का दिक्कत? पानी खाली चाहिए। अरे खेती करते हो, खेती में 2000 रुपये पावत, खेती तो होते हैं रुपया नहीं मिला। तो यही हमारे सरकार बदल दिया। अच्छा देता ही नहीं, का नहीं मिला? कॉलोनी नहीं मिला है। और का? अच्छा बताओ हमारा ये डारे रही तो यहाँ गिरा घर खड़ा है। अच्छा ये मशीन चारा काटे हुए तुम ही नहीं आए? चारा नहीं काटे थी। मिलने जाओ, हाल चाल है? अच्छा यो बताओ, यू चौर रुके रहो कुछ देर नवीनो, यो बताओ सरकार अब की क्या बनावे विचार है? साइकिल वाले सब चलत है। काहे सड़वा नहीं लगावत आ गई। तो का कोटे के चौरा है का? उसका भैया देख लियो। तो फ्री में बटता है वो नहीं तो दे रहे हैं। हाँ अरे कहीं दे तो नहीं है फ्री में खाए खातिर, तो का है गुस्सा नहीं हो? ना दिए तो का करबे, ना दिए तो का करी हो? मर जा भूखन। क्या तो भूखन मर जी हुआ है? तो का दिक्कत है? जानवरन खातिर गौशाला तो बने हैं गाँव में। सब थोड़ी देते भैया का गौशाला में छोड़ दी जा। जा दे, चारा नहीं पावत है, सब खोल देते फिर भाग गया। अच्छा गौशाला से जानवर फिर छोड़ दी जा और फिर भाग गया? अच्छा और एक चीज बताओ चाची, गांव में यहाँ रास्ता नहीं रहा है, देखो सब रास्ता रोड बनवा दी प्रधानमंत्री। बेकार है। हाँ बेकार तो सरकार बदल दे होगा तो देखा दे बदला दे। तो तुम की का वोट दिया हो यू बताओ? तुम कमल पर दिया हो कि साइकिल पर कि पंजा पर? साइकिल पर दिया। काहे गुस्सा हो भाजपा से यू बताओ? का बताइए? हाँ
काहे ए चाची तुमका गैस सिलेंडर देही में फ्री फिर एको नहीं दिखी यार पाए नहीं रहा हाँ हमार तो नगद आए नगद आए तो भरा कत्ते भरावत हो अब जब तक भरावत उस तक भरे जान जब सबका तो गुस्सा आ गई हो हाँ क्या हाल चाल है हाल चाल बढ़िया। अच्छा आगामी 2024 चुनाव आएगा हाँ वो तो आएगा अच्छा आपके बाराबंकी जनपद में एक लवली रावत हैं आ रहे हैं समाजवादी पार्टी से हाँ बहुत बढ़िया नेता आए बहुत बढ़िया नेता। बढ़िया नेता काहे बढ़िया है कहूँ देखा नहीं रहा इनका अरे इनका इनके जो है हाँ ससुर जो है बहुत बढ़िया नेतागिरी के ही। अच्छा हाँ बाराबंकी में बाराबंकी हाँ और 2 बार वो खुदा जिला पंचायत सदस्य रह चुकी। अच्छा हाँ लवली रावत जी ठीक। अच्छा अच्छा तो ये एक चीज और बताओ तारीफ तो उनकी बहुत लंबी करत 2024 में वोट की कर रहा हो यू तो कुछ बताइए हो सरकार तो बनावे खइए है सरकार की बनाई हो सरकार साइकिल के बनी। साइकिल के बनी हाँ जो पाया कहा बताओ गैस सिलेंडर साला फिल्म जहीन है वहाँ वहाँ भरवाए नहीं मिल रहा है। को तो देश को मोदी नहीं नहीं तो मोदी तुमका गैस सिलेंडर देहिन फ्री हाँ का भरवाही तो महंगा है को भराए पाई बताओ क्या जमीन जमीन है नहीं जमीन बेचो भर नहीं। अच्छा 60 साल पावत था ना 60 साल में ना कुछ आई कॉलोनी पायो कानून नहीं मिले कॉलोनी नहीं पायो तिरपाल ताना है हम चलो बंगलम देख। अरे हाँ देखो है ही है तो यूँ बताओ फिर तो गुस्सा काहे गए हो भारतीय जनता पार्टी आए का बताओ मोदी सरकार दुनिया लूट घरे ले थे कहाँ लूट ली सब कुछ बाहर से ले आए अपन देश तरक्की चला गवा बाहर तो कुछ नहीं ले आए हाँ? सब लूटे धरे ले। राम मंदिर जो बन नहीं बढ़िया हर हर आए मनवा दीन भगवान राम की वहाँ कुछ नहीं मेरे तो खाली बनवाए नहीं और कुछ करे नहीं बताओ खाली मंदिर है खाली विदेश घूम रहे हैं और कुछ नहीं कहीं। विदेश कहाँ घूमत है तुम्हारे नहीं आ रहा कहाँ कहाँ घूम आए हैं हाँ और खाली 2-4 दिन ही दिल्ली में रात में बाकी विदेश में है विदेश में घूमत हाँ। यही तो गुस्सा है बा हाँ यही तुम गुस्सा। अरे तो इसका मतलब विदेश अगर मोदी जी घूमा बंद करिए तुम्हारा गुस्सा खत्म हाँ देश घूमे देश के लिए तो कुछ करें भाई तो देश के लिए कहाँ नहीं कह रहे हैं आप बताओ कहाँ नहीं कह रहे हैं तो बताओ कुछ नहीं कह रहे कहाँ है हाँ। गल्ला दिए तुम्हें कार्ड बना नहीं बना कार्ड बना है गल्ला साथ 6 जने खवैया हम कोर पर रखे 30 किलो पावत हुई हो दादा 20 किलो पाई तो उसमें कोर पर महीना भर बाद गल्ला भर। अच्छा महीना में कई नहीं मिला हाँ हाँ यूँ तो है। अच्छा यूँ बताओ कोर पर रखे जब पहले एक चीज और बताओ गाँव में यहाँ पहले आवे जाए रास्ता नहीं रहा है अब तक रास्ता अब तो सब पाइप डरवाए साले रोड खराब पाइप डरवाई नहीं तो पानी आई बढ़िया पिए वाला साफ पानी जब आई रोड तो खराब हो गया ही हमका बताओ हाँ और रोड अरे वो पाइप खुदा है दादा जऊन उमा वो पानी आई टंकी से बढ़िया पिए वाला तुम्हारे सबके खातिर वो सप्लाई है टोटी वाला। अरे गाँव में जैसे वो कहाँ मशीन हुआ था पानी साफ करे वाला वो नहीं लगवाए पाए तो बहुत गहरे से बहुत शुद्ध जलाई पिए वाला जिससे बीमारी ना हुए। मोदी जी यो विचार करके आप लोगन के लिए व्यवस्था कर रहे हैं हैं तो रहे लेकिन सब चाला पानी तो घूम जाते हैं कहाँ हुए रोडन पर और बर्फ से जाते सब चाला के खो जाते। अच्छा बत्ती मिला था पूरी देर ये जो आगामी 2024 लोकसभा चुनाव आ रहा है तो अब की बार सरकार बनाने का विचार है आप लोगों की। और सर ये अब की बार हम अखिलेश यादव को जिताना चाह रहे हैं। क्या कारण ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी नारी सुरक्षा के लिए तो गठन कर रही है काफ़ी व्यवस्थाएं कर रही हैं महिलाओं को सर्विस भी मिल रही हैं नौकरियां भी मिल रही हैं अभी हाल ही में काफ़ी एनएम पद जो थे भर्ती पूरी की गई ये सब क्या कहना चाहे क्या कह रही हैं आप? सर हम ये बताना चाह रहे हैं जब से ये भाजपा सरकार आई है तब से जो भी बेरोजगार लोग हैं जी ठीक है कोई भी नौकरी नहीं निकाले हैं। अखिलेश यादव की जब सरकार थी तो नौकरियां भी निकलती थी और महिलाएं भी सुरक्षित थी। जब से भाजपा सरकार आई है कोई भी महिलाएं सुरक्षित नहीं है। मणिपुर में केस देखिए कहीं आए दिन दिल्ली में कहीं हर जगह केस ही होते रहते हैं सर। जैसा कि आप बाराबंकी जनपद में रह रही हैं पढ़ी लिखी भी हैं आप युवाओं के लिए कहीं रोजगार नहीं मिल रहा लेकिन नारी सुरक्षा तो है। सर ऐसा कुछ भी नारी सुरक्षा नहीं है। बाराबंकी के रहने वाले हैं जो भैरमपुर है गाँव है है नहीं करी
5 साल के अंदर गांव गांव में पानी टंकी बनवा देन। अरे रोडे सब खुदवा के फेंकवा दीन, उनसे का मतलब है? वही रोडे खुदवा देन। अरे तुम्हारे पिए खातिर वाटर सप्लाई वो पाइप आले है आवत है कि वो रास्ता रास्ता में चाहला कीच हो रहा है, कोई चाला की छोड़ रहा है। तुम तो हर बात के काट टंकी के मार रहे तक हो। पानी नहीं आ रहा, घर तक पानी नहीं पहुंच रहा, रास्ते में हाँ, पानी हो रहा है। शुद्ध जल मिली पिए खातिर उमा। अरे जब घर तक आई तब तो घर में नहीं आ हाँ, रहा। जानवर सब जने अपन गांव के जानवर छोड़ दे हो और के बाद बताओ मुद्दा बना दे हो कि जानवर आ सरकार छोड़ी और के खातिर बेचारे गौशाला लाखों रुपया करोड़ों रुपया खर्च के गाँव गाँव गौशाला बनवाई है, वहाँ जानवर भर दें उनका तुम बदनाम कर। वहाँ जानवर कुछ नहीं हो रहा, वहाँ चारा तो दिया जाए, सारे जानवर घूम रहे, 2 दिन लग जाते हैं उनके गौशाला के अंदर का, चौथे दिन छोड़ दिए फिर गाँव घूम रहे। कहाँ छोड़ दिया? बहुत घूम रहे हैं। हाँ, और काफी विकास करें गाँव में बत्ती देखा दे रहे हैं झरझरा हुआ बत्ती रात होता ही नहीं, 10 11 बजे रात तक बत्ती नहीं आवा जी। यह बात ना कहो फिर। 11 12 बजे रात तक काल तक हमारे गांव पहुंच नहीं जाको, सारा आदमी ऐसे दौरा करी। कहीं गुस्सा करे गे हो गुस्सा के जब योजना कुछ यहाँ हल्ला कागज अरे पर बहुत है, एक चीज ये बताओ, धरती पर कुछ है ही नहीं। अरे खेती तो करते हुई हो, जब जमीन ही नहीं तो खेती करी का? 2 बिस्वा जमीन नहीं, बटैया तो बहुत हुई हो, कोई नहीं बटाई कहो पर। का करत हुई बताओ। अंजूरी करी तो वहाँ मंजूरी लगते ही नहीं कहूँ, का है? इतनी महंगाई की मौरंग 70 रुपये 75 रुपये हाँ फीट है। तो गेहूँ देखो तुम्हारे किसानन के का रेट बिका रहा है। अरे तो हमका खरीद के खाए थे ना, तो रेट से का मतलब है? तो इसका मतलब जमीन जब नहीं हमारे है, पास पैसे ही न हुई, तब जमीन नहीं मंजूरी वहाँ काम तो- न लगी तो कहाँ से? जमीन नहीं है तब ना गुस्सा आई हो तुम, खाली सरकार को ऊपर बात हो कुछ ना। नहीं, 2000 ऐसा नहीं। पैते हो, 2000 पैते को गुण तो दो। समाजवादी पार्टी भी हम्म। 500 रुपया समाजवादी पार्टी योजना दे तो रही थी, बात तो वही है। वो पेंशन जो मिल पेंशन रहा है, योजना वो भी समाजवादी तो दे रही पेंशन थी। तो ये चाहे 2000 इधर दिया से लेनी चाहे इधर से लेनी। आई सरकार में 2000 के पेंशन। 2000 के पेंशन तो 500 रुपया महीना के हिसाब से पेंशन दे रही थी, हाँ? 6000 साल में। अरे और जा दियो 112 नंबर मिलाओ, गांव में रत्ती झगड़ा करत हो, खट से पुलिस पहुंचत। तो अखिलेश की देन है, की देना अखिलेश की देन है, ये एम्बुलेंस एम्बुलेंस अखिलेश की देन है यहाँ नहीं देना। जी। सरकार उनकी चल रही है, देन आप उनकी बता रहे हो। अखिलेश की देन है, अखिलेश की सरकार से चल रही। अच्छा, अखिलेश के सरकार से चल रही है। गाँव में अस्पताल जो बने रहा है सामुदायिक, ऊपर मशीनें सरकार लगवा रही से 1 रुपये में निःशुल्क जांच हो रही है, जानत कहीं नहीं हो रही, सब वहाँ दिखावा है, केवल कुछ नहीं हो रहा है। वहाँ से डॉक्टर लोग आते हैं 11 बजे और 1 बजे भाग जाते हैं, कोई डॉक्टर ही नहीं मिलता वहाँ पर। क्या मतलब अब की बार गुस्सा आई हो सरकार से? केवल बस कागज पे कर रहे हैं सब कुछ के, ये कर रहे हैं, विकास हो रहा है। कुछ नहीं विकास हो रहा है।